दोस्तों कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको उठते बैठते समय बहुत अधिक दर्द महसूस होता है। शरीर में कहीं भी दर्द होना चालू हो जाता है। उठते बैठते कट कट की आवाज़ आती है जोड़ों में। तो उनको शिकायत हो जाती है कि आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी आ चुकी है। तो आज जो पॉइंट लेके आया हूँ ना, मात्र घर बैठे आप दबाना चालू कर दीजिए। धीरे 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 कैल्शियम की भरपाई होने लग जाएगी आपके शरीर में। देखिए वो पॉइंट हमारी मिड फिंगर में पड़ेगा, फर्स्ट जॉइंट से नीचे। तो आज लिटिल फिंगर की साइड ये पॉइंट है। ज़बरदस्त पॉइंट है दोस्तों। 2 मिनट आपने इधर दबाना है और 2 मिनट दूसरे हाथ में दबाना है। जैसे जैसे आप दबाएंगे ये जो कैल्शियम की कमी आ रही थी ना, पूरी होने लग जाएगी।